देखो यार, आज के टाइम पे ना इंटर्नशिप भी एमबीए जैसी हो गई है। करनी सबको है, पर जब सब लोग करने बैठते हैं तो यही सोचते रहते हैं कि यार हम कर भी क्यों रहे हैं, इससे हमें मिलेगा क्या, इसका फायदा क्या होगा। इन दिस वीडियो आई विल बी टेलिंग यू 3 बिगेस्ट मिस्टेक्स दैट स्टूडेंट्स मेक व्हाइल दे आर इंटर्निंग, एंड आई एम प्रीटी श्योर बाय द एंड ऑफ दिस वीडियो You all will not repeat the same mistakes. So let's get started. Interns. Internship scam is back in the market. बहुत सारे innocent, gullible college students, first year वाले इस scam में फंस जाते हैं. of you are going to take jobs where they're going to teach you dumbass shit. Mistake number one, and this is the most obvious mistake that students do. is do multiple internships. अब मुझे पता है इतनी सी बात सुनने के बाद ही आधे से ज़्यादा लोग पागल हो जाएंगे, कमेंट सेक्शन में लग जाएंगे कि where's the rule book, what if you want to do 3 internships, हम क्यों नहीं कर सकते ज़्यादा internships चलाना डिमकाना। देखो गाइस, होता क्या है ना, इन द रियल वर्ल्ड दिस इज नॉट हाउ इट वर्क्स। जब मैं अपने पर्सनल मेंटीज को भी कंसल्ट कर रहा था, सबको मैं यही बोलता हूँ, क्वालिटी ओवर क्वान्टिटी। अभी आप लोग सबको लगेगा यहाँ से भी इंटर्नशिप कर लूँ, वहाँ से भी इंटर्नशिप कर लूँ, ये भी सर्टिफिकेट मिल जाए, वहाँ से भी अप्लाई कर लूँ, ये वो, बट आधी से ज़्यादा इंटर्नशिप्स आर यूजलेस एंड वर्थलेस। देखो अभी आप लोग इंटर्नशिप्स करते हो थिंकिंग कि यार ये इंटर्नशिप हो जाएंगे तो हम बहुत कूल लगेंगे, रिज्यूमे हमारा बहुत बढ़िया बन जाएगा, ओ माय गॉड लिंक्डइन प्रोफाइल तो बहुत ही क्रेजी हो जाएगी, वी माइट बी फीचर्ड 18 अंडर 18 एंड 20 अंडर 20। बट नो गाइस, like I said, quality over quantity. You all, whenever you're choosing an internship or are doing internship, you all should always ask this question to yourself, is it helping you learn something? Are you gaining some real tangible skills? Is it helping you build your career, or it is helping you in the path that you want to build your career? Or is it helping you gain some domain expertise which you can monetize later? ये वो बहुत ही important question है जो आप लोगों को पूछने चाहिए। ये नहीं कि यार यहाँ से internship का certificate मिल रहा है तो यहाँ से internship कर लो, वहाँ से certificate मिल रहा है तो वहाँ से कर लो। No guys, आप लोग जब अपनी रियल जॉब रिलेटेड रेज्यूमे बनाओगे ना, आप आधी से ज्यादा इंटर्नशिप मेंशन भी नहीं करोगे, जस्ट बिकॉज अगेन इट इज यूजलेस। और आप लोगों को भी पता है कि यूजलेस है, बाद में जाके आप लोगों को लगेगा जिसको रेज्यूमे दिखाना है उसको भी पता है ये बात। सो ट्राई अवॉइडिंग दैट, चाहे वेदर वो ट्रेडिंग हो, कोडिंग हो, वीडियो एडिटिंग हो, कुछ भी हो, जस्ट मेक श्योर यू आर गेनिंग रियल स्किल्स और डोमेन एक्सपर्टीज। Rather than being a generalist, try looking to being a specialist. Mistake number two, students do not network. देखो यार होता क्या है ना, students बहुत मेहनत करते हैं internship ढूंढने में, एक अच्छी internship ढूंढने में, and touchwood luckily उन लोगों को वो internship मिल भी जाती है, but उसके बाद वो लोग बस wait करते हैं कि internship join करे, जब internship वो join कर लेते हैं तो बस वो time pass करते हैं अपने 30 days, 45 days, कि यार बस internship खत्म हो, हम certificate मिले, we got the logo that we needed, that's it. They do not network and build relations with the current employees of the firm they were interning in. Interns, it's not what you're gonna learn this summer. As a matter of fact, 94% of you are gonna take jobs where they're gonna teach you dumbass shit or stuff that you already know. They're mailing in their internships. Interns, it's not about what you're going to learn this summer, my friends. It's going to be who you meet. Please understand as you go into this internship, maximize networking, shake hands, kiss babies. If you're a wallflower, don't even do internships. Like not the classic way, like obviously you have a skill to learn, you're lucky enough to be a developer or something like that, but fine. But like if you're an intern, please understand, it is the human connections that you're gonna make. Way too many people roll in and think they're gonna learn something about advertising or marketing or media or startups. You're not, you're just not. You're not, just saving you time. And if you do, it's just this much. It's 3% of the equation. Please attack the other 97. Go to every after hours event. Say hello to everybody. If you go into an office where everybody's head down, it's not that kind of culture, figure it out, hack it. Be the obnoxious intern that was too bubbly. And make sure you attach yourself. Even if you go into an office, law firm, where everybody's head down, if you see that one person that looks up and gives you a glimmer of people skills, attach yourself to that person. Let them bring you to things. Interns, use this time wisely. Way too many of you go in and you think you're gonna get something, and in reality, the magic was sitting right in front of you. And the punchline, my friends, is it's the people. It's the people. Third and the last mistake that students do is fall for the internship scams. देखो guys, सिर्फ आप लोग ही नहीं हो जो बहुत डेस्परेट हो इंटर्नशिप लेते हैं, आधे से ज़्यादा लोगों ने बिजनेसेस बिल्ड कर लिए हैं अराउंड इंटर्नशिप, चाहे वो आप लोगों को इंटर्नशिप के बारे में पता ना हो, या आप लोगों को पता ना हो कि कौन सी इंटर्नशिप चल रही है, या आप लोगों को इंटर्नशिप दिलाना हो, एंड 1000 अदर वेज ऑफ हाउ पीपल हैव बिल्ड बिजनेसेस अराउंड इंटर्नशिप, बट दे प्ले विद योर इमोशन एंड डेस्परेशन। कि पता है कि जो यार 18 ईयर ओल्ड हैं, 19 ईयर ओल्ड हैं, 20 ईयर ओल्ड हैं, ये लोग पागल हैं, कुछ भी कर लेंगे बस इंटर्नशिप ढूंढने के लिए, तो वो लोग आप लोगों को स्कैम करते हैं। अब स्कैम नंबर वन जो आजकल बहुत ही ट्रेंडिंग है, आई एम प्रीटी श्योर आप लोगों के आसपास भी बहुत लोग होंगे जो स्कैम में पड़े होंगे,
which is to pay money to do the internship. जिन लोगों को नहीं पता, आजकल ये बहुत कूल चल रहा है कि अच्छा तेरे को गूगल में इंटर्नशिप करनी है, मैं दिलाऊंगा. अच्छा तेरे को EY में इंटर्नशिप करनी है, मैं दिलाऊंगा. तेरे को गोल्डमैन सैक्स में इंटर्नशिप करनी है, मैं दिलाऊंगा. तो अच्छा क्या करना पड़ेगा भैया इस इंटर्नशिप को मिलने के लिए? 20,000 पे करो. पे मी 15,000 रुपीज, पे मी 30,000 रुपीज. ओ फेसबुक यू वॉन्ट टू डू एन इंटर्नशिप इन मेटा, पे मी 30,000 रुपीज, आई गेट यू द इंटर्नशिप टुमारो. ओ 45-day इंटर्नशिप, आई गेट दैट डन. ये एक स्कैम, एक इंडस्ट्री चल रही है एंड जिसमें बहुत सारे लोग अपना पैसा गवा चुके हैं. आई डोंट वॉन्ट, जो ये लोग वीडियो देख रहे हैं, प्लीज आप लोग इन स्कैम्स में पढ़ो. इनकेस अगर आप लोग ऑलरेडी अपना पैसा डुबा चुके हो देन सॉरी, बट अगर आप लोग नहीं डुबाए हो देन प्लीज अवॉइड दैट. देखो गाइज, इफ इट इज टू गुड मेजरली इट इज नॉट ट्रू. प्लीज गो थ्रू द ऑफिशियल चैनल्स, ऑफिशियल वेबसाइट्स एंड ट्राई गेटिंग द इंटर्नशिप. ये थर्ड पार्टी एजेंट्स वगैरह बस आप लोग का पैसा ले लेते हैं और आपको कोई इंटर्नशिप नहीं दिलाते हैं. इनफैक्ट ऐसी कोई भी इंटर्नशिप नहीं है जो पैसे दे के मिलती हो. एक तो आप लोगों ने काम करना है, ऊपर से आप लोगों को पैसा देना पड़े उस काम करने के लिए, तो आई मीन लॉजिकली ओनली डजंट मेक सेंस, राइट? सो प्लीज डोंट फॉल इन द ट्रैप. बहुत लोग इस ट्रैप चला रहे हैं गूगल के नाम पे, एप्पल के नाम पे, EY के नाम पे, KPMG के नाम पे, डिलॉयट के नाम पे. प्लीज अवॉइड दैट. स्कैम नंबर टू, विच आई विल नॉट पर से से कि ये स्कैम है, बट चल रहा है, विच इज अ प्रमोशनल स्कैम, विच इज के वो आप लोगों को इंटर्नशिप करनी है, मैं इंटर्नशिप दिलाता हूँ एंड दिस विल बी इन दिस सो एंड सो कंपनी, जिसका आपने प्रॉब्ली नाम भी ना सुना हो. वो लोग आप लोगों को बेनिफिट भी ऑफर करेंगे, सर्टिफिकेट भी देंगे, बट काम होगा ओनली प्रमोशनल एक्टिविटीज. मतलब कंपनी का आपसे कोई लेना देना नहीं है, आपको बस उनका प्रोडक्ट या उनकी सर्विस पागलों जैसे अपने ग्रुप सर्कल में, फ्रेंड्स में, सब जगह पे बेचते रहना पड़ेगा. कुछ लोग ये मल्टी लेवल मार्केटिंग भी इसको कहते हैं, विच इज अगेन ट्रू. जैसे अगर आप किसी के साथ एनरोल होगे तो बोलेंगे 5 और लोगों को लेके आओ, उन 5 को बोलेंगे और 5 को लेके आओ. तो ये भी एक बहुत बड़ा मल्टी मार्केटिंग स्कैम चलता रहता है, अवॉइड दैट. एंड सेम इज द केस विद प्रमोशनल थिंग्स. अब ये नहीं है कि प्रमोशनल इंटर्नशिप्स और सेल्स इंटर्नशिप्स इज रॉन्ग. इनफैक्ट आई एम वन ऑफ द बिगेस्ट प्रोपोनेंट्स ऑफ टेलिंग यू ऑल कि यार सेल्स रिलेटेड इंटर्नशिप करो, वहाँ पे बहुत रियल स्किल्स मिलते हैं. बट इफ द कंपनी इज नॉट प्रोवाइडिंग यू एनी वैल्यू एंड यू प्राइमरीली जस्ट हैव टू सेल देयर गुड और सर्विस, आई डोंट थिंक सो आप लोगों की एज में ये वाली इंटर्नशिप्स आर रियली वेरी इंपॉर्टेंट. हाँ, जिन लोगों का पर्पस है दे आर ओनली लुकिंग फॉर कमीशन या जिनको सिर्फ पैसा कमाना है कि यार वील गेट 15,000 रुपीज, 20,000 रुपीज, ये बेच के वो बेच के, तो करो, नो प्रॉब्लम. But if you're looking for the internship which is helping you gain skills, which can add value, then probably this might not be the thing. So please look into this very, very carefully. So yes guys, that's about it for this particular video. I hope you got all the information that you needed. Agar koi bhi doubt ho yaar, to yaar comment karo, Instagram pe mujhe text karo, I will surely try to reply. I'll see you all with another video. Aur haan, ek last thing jo bhul gaya, please like, share, comment, subscribe kar dena. I'll see you all with another video. Take care guys, bye bye.